यार देखो, एमपी से एक न्यूज निकल के आई है कि एक छोटी सी बच्ची का कब्र खोदा गया और उसे बाहर निकाला गया। क्यों? ताकि उसके बॉडी का पोस्टमार्टम किया जा सके। सीरियसली, अब तक कहाँ सोए थे भाई? और यकीन मानो, मध्य प्रदेश में जब बच्चे मरे थे ना कफ सिरप का यूज करके, इस मेडिसिन का यूज करके, उसी के 2 दिन बाद तमिलनाडु ने इस मेडिसिन पर बैन लगा दिया था। बट एमपी गवर्नमेंट, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट, उन्हें बिल्कुल नहीं सूझा कि इस मेडिसिन को भी बंद किया जा सकता है। कहाँ थी आपकी हेल्थ मिनिस्ट्री जब ये डेथ हो रहे थे? तब क्यों नहीं पोस्टमार्टम किया गया? अरे लोगों की जान की थोड़ी सी कद्र करो यार। आप लोगों को तभी समझ में आता है जब आपके घर परिवार में कोई बीमार होता है, कोई मरता है। आम लोग कीड़े हैं क्या यार? बदतमीजी। देखो, रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश के ये हेल्थ मिनिस्टर अभी तक उन बच्चों से मिलने नहीं गए, ना ही उनके परिवार से मिलने गए जिनकी ये मौत हुई या फिर जो हॉस्पिटल में अभी एडमिट हैं। इन लोगों को कोई परवाह नहीं है भाई। एथिक्स, वैल्यूज, मोरालिटी, ये सब मर चुकी है इनके अंदर से। ह्यूमैनिटी नाम की चीज एग्जिस्ट नहीं करती है इन लोगों में। एमपी के एक कलेक्टर का इन मौतों पर रिस्पॉन्स आता है कि ये डेथ इन पर्टिकुलर दवाइयों की वजह से नहीं हुई है। क्यों? आप बताओगे क्या? ये बिना किसी रिपोर्ट के, बिना किसी जांच के आपने ये बोल कैसे दिया? आपकी हेल्थ मिनिस्ट्री कहाँ पर बैठी है? वो रिपोर्ट तैयार क्यों नहीं कर रहे? कुदरत के मार का थोड़ा सा डर रखो कलेक्टर साहब। मुझे समझ में नहीं आता ड्रग रेगुलेटरी बॉडी कहाँ पर है? उन्होंने अप्रूव कैसे किया इस मेडिसिन को मार्केट में? अगर कोई अच्छा मेडिसिन हो ना, जिसका आउटपुट बहुत अच्छा आना है लोगों में, ऐसी ऐसी रेगुलेटरी बॉडी सामने आ जाती है रिश्वत लेने के लिए। उन्हें चैन से काम नहीं करने देंगे। जहाँ पर उनका ये काम है कि वो रेगुलेट करे कि ऐसे कोई गंदी मेडिसिन मार्केट में ना आ जाए, वो सोए रहते हैं। बच्चों की मौत हो गई, उनका कोई कुछ स्टेटमेंट नहीं है भाई। अरे भगवान के डंडे से डरो बेवकूफों। ये क्या दर्द है आप लोग नहीं समझ पा रहे? उनसे पूछो जिनका बच्चा गया है। एक माँ की लगभग जान लग जाती है अपने बच्चे को सींचने में, पर तुम शैतानों का पता नहीं कब जी भरेगा। ऐसे मामले होते हैं जहाँ पर गवर्नमेंट को बुलेट ट्रेन से तेज स्टेटमेंट देने चाहिए, ऑर्डर्स निकालने चाहिए, इंक्वायरी बिठानी चाहिए। ऐसे में गवर्नमेंट कुछ नहीं करेगी, सब चुप बैठे रहेंगे। बट अगर इन्हीं एजेंसियों को अपने फायदे के लिए यूज करना हो ना, 5 मिनट के अंदर अंदर, 5 मिनट के अंदर अंदर सारी एजेंसियां एक्टिवेट हो जाती है। देश के लोग तो बड़े दूर की बात है यार, बच्चों पर तो थोड़ा रहम करो।